दोस्तों, दादाजी और कबूतर मिलकर बीच हाईवे में एक पपीते का पौधा लगाते हैं। दादाजी उसको पानी से सींचते हैं। कुछ दिनों में पौधा एक बड़ा पेड़ में बदल जाता है और उस पर बहुत सारे पपीते के फल लग जाते हैं। इतने सारे फलों को देख करके दादाजी और कबूतर खुशी से नाचने लगते हैं। फिर दादाजी और कबूतर मिलकर सारे पपीते को एक ट्रक में भरकर शहर की ओर बेचने निकल जाते हैं। शहर में लोगों को पपीता बहुत पसंद आता है और दादाजी का सारा पपीता 1 मिनट में बिक जाता है। दादाजी खूब सारा पैसा कमाते हैं। तभी अचानक से इधर पेड़ के पास एक बड़ा डायनासोर आ जाता है और पेड़ पर लगे पपीते को खाने के लिए हरामी डायनासोर पपीते के पेड़ को ही उखाड़कर फेंक देता है और फिर वहां से भाग जाता है। कुछ देर बाद दादाजी और कबूतर आते हैं और पेड़ को उजड़ा हुआ देखकर दादाजी सदमे में चले जाते हैं और हार्ट अटैक से वहीं मर जाते हैं। यह सब देखकर कबूतर फूट फूट कर रोने लगती है। फिर भी कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता है।